क्या आप जानते हैं कि कुत्तों को भूतों का एहसास हो जाता है? यही वो वजह है कि अचानक ही किसी एक तरफ मुड़कर वो बार बार भौंकने लगता है। आमतौर पर ऐसा देखा जाता है कि वहाँ कुछ भी नहीं होते हैं, फिर भी कुत्ते बार बार ऐसे भौंकते हैं जैसे मानो वह किसी को देखकर भौंक रहा हो। साइनोलॉजी के अनुसार कुत्ते का ब्रेन कुछ इस तरह से बने होते हैं कि वो अपने आसपास के एनर्जी को भाप लेता है, जैसे आज से पहले उन्होंने कभी महसूस न किया हो। ऐसा कहे तो जो पैरानॉर्मल एक्सपर्ट भूतों को मापने के लिए EMF का प्रयोग करते हैं, यानी कि डिटेक्ट करने के लिए, उसे यह कुत्ता अपनी नजरों से ही पहचान लेता है। और यही